दोस्तों किसान इलेक्ट्रिशियन में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में मैं हाई स्पीड सीलिंग फैन का डाटा आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों, जो कि मिस्त्री भाई लोग का है। उन्होंने कहा था कि इसे 34 नंबर तार से बनाना है, इसलिए मैंने बनाया दोस्तों। जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने बाहर में 470 टन डाला है दोस्तों, जो कि इसमें बहुत ही देख सकते हैं दोस्तों फुल हो चुका है। इसी कारण दोस्तों मैंने अंदर में 500 टन डाला है और बाहर में 470 टन डाला है दोस्तों। इसलिए मैं अंदर वाले को रनिंग बनाऊंगा और बाहर वाले को स्टार्टिंग बनाऊंगा दोस्तों। अगर आपका भी टर्न नहीं आ रहा होगा दोस्तों, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। जो है इसमें अंदर वाले में आप ज़्यादा टर्न डाल सकते हैं और बाहर वाले में कम। इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता दोस्तों, और इसी प्रकार आप भी बना सकते हैं।